अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा सुभानअल्लाह। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा सुभानअल्लाह। अल्लाहुम्मा आफिना फिल बदन अल्लाहुम्मा आफिना फिस समय अल्लाहुम्मा आफिना फिल बदन ला इलाहा इल्ला अंता। अल्लाहुम्मा आफिना फिल बदन अल्लाहुम्मा आफिना फिस समय अल्लाहुम्मा आफिना फिल बदन ला इलाहा इल्ला अंता। अल्लाहुम्मा आफिना फिल बदन अल्लाहुम्मा आफिना फिस समय अल्लाहुम्मा आफिना फिल बदन ला इलाहा इल्ला अंता। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बल Inhale, exhale के साथ याद नहीं करना। इसी तरह पहले दुआ की तारीफ जैसे आपने कल सुनाया था पूरा मामला, फिर बाद में इसी तरह दुआ। ये आपने ना वाकई टाइम करनी हमें भी याद हो जाएगी। दोनों ग्रुपों में ऑन टू आते हुए सब 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 एनर्जी को समेटते हुए बाजुओं को आहिस्तगी से नीचे लाते हुए 3 लंबे गहरे सांस लेते हुए बेली को फुलाते हुए एक्सेल करते हुए बेली साल लगाते हुए सब आ गए हो। वेलकम जनाब, वेलकम माशाल्लाह। shoulder की एक्सरसाइज वेलकम मलक one साहब। by one इनहेल एक्सेल के साथ हाजी लियाकत ने आना है। सांस इनहेल एक्सेल के साथ धीरे धीरे रुकू की पोजीशन में आए हुए और 1 by 1 बाजू स्विंग करते हुए 1 by 1 इनहेल एक्सेल के साथ धीरे धीरे आप बढ़ाते हुए अस्सलाम वालेकुम सर। अल्हम्दुलिल्लाह। 3 लंबे गहरे सांस
दोनों हाथों की मुट्ठियों को बंद किए हुए एंजॉय करते हुए वन वन इनहेल एक्सेल 1 2 3 4 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 लंबे गहरे सांस वो इन्होंने उन्हें किसी और की तस्वीर दी कि मेरे नाम से मिले गहरे सांस हिप जॉइंट को शामिल करते हुए दोनों पाँव के पंजे और एड़ियां जुमाए हुए दरमियानी फासला कोई 9 इंच बाजू शोल्डर लेवल गैप 1 वैसे खान पीन 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 कमर को साथ शामिल करते हुए 13 14 15 16 17 18 19 जरा बेटे जबरदस्त मामला कर रहे हैं चार बने एक शफीक साहब कर्नल साहब ते अपना चौधरी सरदार ते चौथा अरशद वजह हर एक की मुख्तलिफ वजह सांस इनहेल करते हुए बाजू हिलाते हुए पाँव के पंजे एड़ियां जमीन पर जमाए हुए सांस एक्सहेल करते हुए राइट सारे खाना पूरी इनहेल फ्रंट एक्सहेल करते हुए लेफ्ट इनहेल फ्रंट एक्सहेल करते हुए राइट इनहेल फ्रंट एक्सहेल करते हुए लेफ्ट इनहेल
उसामा सर अंदर ले आए। एक्सेल करते हुए इनहेल करते हुए फ्रंट, एक्सेल करते हुए लेफ्ट, इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए राइट, सर इधर घूमते फिर घूमते हैं हमारे इधर। इनहेल, एक्सेल करते हुए लेफ्ट, इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए राइट, इनहेल, एक्सेल करते हुए लेफ्ट, इनहेल, एक्सेल करते हुए राइट, इनहेल, एक्सेल करते हुए लेफ्ट, इनहेल, एक्सेल करते हुए बैक स्ट्रेच, इनहेल, एक्सेल करते हुए फ्रंट बेंड, टांगे स्ट्रेट, हथेलियां पाँव के ऊपर, सांस लेते जाएं, बैंड इंक्रीज करते चले जाएं, शोल्डर और कान फिक्स किए हुए, बॉडी को आगे की तरफ स्ट्रेच किए हुए, इनहेल करते हुए अप और एक्सेल करते हुए बैक स्ट्रेच, इनहेल, फिर से शोल्डर और कान फिक्स किए हुए, बॉडी को आगे की तरफ स्ट्रेच करते हुए डाउन, सांस लेते जाएं, बैंड इंक्रीज करते चले जाएं, बैंड पहले से कहीं ज्यादा, इनहेल करते हुए up, alhamdulillah, लंबे गहरे सांस, सर वेलकम वेलकम सर। आपका बैग देख के समझ गया था कि योगी साहब क्या सर बैग की जरूरत नहीं है, सारा सामान हमारे पास होता है। अब ऐसे ही आ जाए। बादाम भी होते हैं, बादाम भी मिलते हैं। कुछ वाले बताओ मान कोई ना कोई भाजी भी आया था। आ जाओ यार, क्या गुड नेम सर आपका? ले लो चिटाइयाँ, आ जाओ, वेलकम सर। वंडरफुल दोस्तों ने ले आ। सारा कुछ फ्री होता है। अस्सलाम वालेकुम जी। ये 493 J3 वैसे मैं वो D3 पार्क जाता हूँ सईद अहमदाबाद तो आते हैं वहाँ। हाँ जी वापस टाउन सिटी स्कूल के पास में। वो राना सही साहब, नहीं सईद अहमदाबाद था। सही है। सूर्या नक्शा, रेडी, वन, हाथों के अंगूठे चेस्ट के साथ मिलाए हुए, सूरज की किरणों को फोकस करते हुए चेन ब्रेन नबातात पर सूरज की तवानाई फोकस करते हुए 2 3 4 राइट लेग बैक तो लैब सब है।
Bring action. 4. Flying pose. 5. 58. 6. फेस आसमान की तरफ, पाँव पीछे से फ्लैट, घुटने थाई जमीन के साथ। 7. Mountain pose, spring action. 9. Spring action. 10. 11. 12. Relax. 1. 2. 3. 4. Spring action. 5. Flying pose. 6. 7. फेस आसमान की तरफ, L4 L5 पास, चेस्ट नोट करते हुए। 8. माउंटेन पोज, स्प्रिंग एक्शन। 9. स्प्रिंग एक्शन। 10. 11. अस्सलाम वालेकुम 12. वालेकुम अस्सलाम। यार Relax. लेकिन यार 80 है। 1. ओए 4. सुभान अल्लाह 5. Flying pose. 6. 7. वाह खुदा साहब जवान हो गए जवान है 80 years old young jogi सरदार साहब जिंदाबाद 10. ये सारी खलील साहब की महफिल जी 11. यार 12. Relax. अल्लाह तेरा 1. 2. 3. Tongue straight, badu straight. 4.
5, 6, 7, 8, mountain pose, spring action, लॉन्गो बाजू में 90 डिग्री का एंगल 9, 10, 11, 12, relax, 1, इंशाल्लाह 2, 3, 4, spring action, 5, 6, 7, 8, mountain pose, 9, 10, 11, 12, relax, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, relax, last time, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Alhamdulillah. मजा आ गया बॉडी को रिलैक्स करते हुए बंद अखियों के साथ लूज बाजुओं के साथ दाएं और बाएं एक्सेल के साथ
ये बुजुर्ग जो जेएसपी से जोहर टाउन से आए हैं। रिस्पेक्ट दी ग्रे हेयर, रिस्पेक्ट दी ग्रे हेयर। 16 साल से ग्रे आ गए दोनों पाँव के दरमियान 0 डिस्टेंस, अल्लाह ही अल्लाह। हाथ मिलाए हुए, तो ज़्यादा कैप बेटा स्ट्रेच को करें। आगे पहुंच जाएगी। नी कैप स्ट्रेच, नी कैप स्ट्रेच, जॉइंट से ऊपर वाले पोर्शन को स्ट्रेच करते हुए, 1 इंच मोर, 1 इंच मोर, हम दो जनाब ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਚਟਾਈ ਤੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆ ਜਾਓ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ free wrist movement, free wrist movement, face के level पे, free wrist movement, सब आगे से मैं साधारण किस तरह मैं खेल सकता थोड़ा ऊपर, फुल ऊपर, साइडों पे, माशाल्लाह साढ़े 24 सरदार साहब ने मस्जिद सिलसिला शुरू किया जी। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ 40 दिन मुसलसल फजर उन्होंने 25,000 ने अपनी जेब में नाम लिखा। माशाल्लाह, माशाल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे काफी नमाजी हो गए हैं। माशाल्लाह। मतलब मैं क्या है, मैं भी मैंने कल किया मैं क्या 1 up, 1 down, आने योगा लेना भी प्यार करो, सही कह रहे हैं। हाँ, इन्हां दा भी 40 दिन लगातार आवे ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਦਾਅ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। नहीं उन्होंने रोज खजूर दिया करो आपे change, हकीम साहब बादाम ले आने तुम खजूर लाया यार करो। वो आज जाकर तो कोई पैगाम दे के योगा ले याद कर रहे हैं। कोई और तो यार कानों के पास, कानों को फुल हवा देते हुए, मोटरवे स्पीड के साथ, घुटने मिलाए हुए, बैंड किए हुए, और कर्नल साहब को कॉपी करते हुए, अल्हम्दुलिल्लाह, फर्स्ट क्लास, हाथों का कप बनाए हुए, 1 2 3 4 5 6 7 8 हाँ हाँ मौके ने आग तो जाने हैं। 8 मौके जो उठी ने आग तो जाने हैं। 1 थोड़ा 2 बार 3 4 5 6 7 एक तरफ से चार चार जगह होंगे। सर मुजल्फा बहुत मौके है, मुजल्फा बहुत ज़्यादा मौके है, साइज भी बड़ा है। मिलके चिटाइयों पर 2 जानो, होंगे मुठे मिलाए हुए, बॉडी को रिलैक्स करते हुए, बॉडी को रिलैक्स करते हुए, लंबे सांस लो बहुत कट अस्सलाम वालेकुम। कमर सीधी, फेस आवाज, चेस्ट थोड़ी सी पार,
सर्वाइकल करेंगे, सिर्फ गर्दन की मूवमेंट, सांस को एक्सेल करते हुए गर्दन की दाएं मूवमेंट, एक्सेल करते हुए गर्दन का पीछे किसी एक पॉइंट को फिक्स करते हुए इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए गर्दन की बाएं मूवमेंट, पीछे किसी एक पॉइंट को फिक्स करते हुए इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए राइट, इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए लेफ्ट, इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए राइट, इनहेल फ्रंट, एक्सेल करते हुए गर्दन की लेफ्ट मूवमेंट, इनहेल शोल्डर उठाए बगैर सर को एक्सेल करते हुए राइट कान की को टच करते हुए इनहेल, एक्सेल करते हुए लेफ्ट कान की को शोल्डर उठाए बगैर टच करते हुए इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल के साथ कान की को शोल्डर उठाए बगैर टच करते हुए इनहेल, एक्सेल, इनहेल, दोनों हाथों से हेड ड्राउन को लॉक करते हुए हाथों और गर्दन की अपोजिट साइड प्रेस करते हुए काउंटिंग के साथ गर्दन में वाइब्रेशन लाते हुए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change. राइट की तरफ से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change. Top tip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change. गर्दन की सर्कुलर मूवमेंट, राइट से डाउन आते हुए लेफ्ट, पीछे से फिर राइट, 1, 2, इनहेल एक्सेल के साथ, इनहेल एक्सेल के साथ 3, 4, 5, रिवर्स, लेफ्ट टू राइट, 1, 2, 3, 4, 5. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. बटरफ्लाई पे आते हुए साथ लगाए हुए
बटरफ्लाई का सेकंड पुश, माथे को पाँव से स्विंग लाए हुए और घुटनों को स्विंग करते हुए ਕਲਰ ਘਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਦੋਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਂ ਦੇਖੇ ਨਹੀਂ हाथ पीछे पाँव एक दूसरे के पास गर्दन का टकरा और घुटनों को मिलाकर छोड़ते हुए ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਹੋ ਗਏ ਕੀ ਫਿਰ ਲੰਡਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਗੋਰੀ ਲੈਣ ਜਾ ਰਹੇ ਗੋਰੀ ਲੈਣ ਲੰਡਨ ਮਤਲਬ ਲੰਡਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋਰ ਕੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀ ਹੈ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੁਬਈ ਜਿਹਦੇ ਜਜ਼ੀਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿਓ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਗੋਰੀ ਲੈਣ ਜਾ ਰਹੇ ਗੋਰੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਗੋਲੀ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਟਾ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈਗਾ ਕੋਈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਯਾਰ ਕਿੱਥੇ ਹੋਟਲ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਪਣਾ ਟਿਕਾਣਾ ਹੈ ਹੋਟਲ ਹੋਣਾ ਬੁੱਕ ਕਰਾਤੇ ਬੱਚੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨਾਲ ਜਾਣੀ ਜੇ ਉਹ ਲਾਲ ਰੰਗ ਕਰਵਾਣਾ ਸਾਰਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਘੁੰਮ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਹੀ ਜਾਣਾ ਜੇ घुटने को ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਝੰਡਾ ਵੀ ਲੱਗਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ के साथ टच करते हुए ਪੰਜ ਛੇ ਦਿਨ चाहिए यार ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸੇ ਜੋ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ इंसान को फ्लेक्सिबल बनाने की बेहतरीन एक्सरसाइज, शुगर को कंट्रोल करने की बेहतरीन एक्सरसाइज। ਕਿਹੜੀ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਤੀ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਜਿਹਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਹਾਂ ਉਸੇ ਦਿਨ सर ऐसे दूर ऑस्ट्रेलिया से सिर्फ हफ्ते से जाना ਰਵੋ ਜਾ ਕੇ 2 ਮਹੀਨੇ उससे भी क्या सफर है ਉੱਥੇ ਲੰਡਨ ਗਿਆ ਸਾਂ ਨਾ ਉੱਥੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਠਹਿਰਿਆ ਸਾਂ ਉੱਥੇ ਦਿਨ घुटने को हट करते हुए घुटना चेस्ट के साथ जिन घुटने के ऊपर सेकंड टाइम घुटना चेस्ट के साथ घुटने के पास लेफ्ट पाँव को राइट थाई पर लाए हुए ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇੰਨੀ ਤੇਜ਼ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢਦੀ ਹੈ तो उसको लेके यार डबल बेड रहेगा ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਖਾਣੇ ਖੁਣੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ घुटने को चिटाई के साथ टच करके उठाते हुए घुटने को ग्रिप करते हुए घुटना चेस्ट के साथ चिन घुटने के ऊपर ਖਾਣੇ ਖੁਣੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ सेकंड ਹੀਰਾ टाइम ਬੜਾ घुटने को हक करते हुए घुटना चेस्ट के साथ और चिन घुटने के पास ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਹੋ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ का ये भी बड़ा बड़ा खूबसूरत है हर किस्म का जॉइंट को गाड़ी लेके हक करते हुए पाँव को थैलियों पर लाए हुए घुटने ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮਲੇਸ਼ੀਆ सरदार साहब जा रहे हैं ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ मलेशिया का सर बैंकॉक भी हो गया ना नहीं सिंगापुर के नाल मिला करना चाहिए पाँव को थामे हुए पैर के साथ टच करते हुए नहीं नहीं वो नाल ही ओदा पुल एक दरमियान में नीचे रात घुटने की
ਜੋਹਰ ਬਾਹੂ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਦੇ पाँव को सर के ਉਹਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਦੇ साथ ਵਿੱਚ टच करने 5 की ਮਿੰਟ ਦਾ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ कोशिश ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸੁਬਾਹ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਜੌਬ ਕਰਦੇ दोनों ਨੇ पाँव दोनों लेग्स के किए हुए ਕੁਆਲਾਲੰਪੁਰ ਤੋਂ ਵੀ ਜਾਓ पूरे पाँव के पंजों की ਕੁਆਲਾਲੰਪੁਰ ਤੋਂ मूवमेंट ਪੰਗਾ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਜੋਹਰ ਬਾਹੂ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ पाँव को हेल्दी बनाने की बेहतरीन एक्सरसाइज ਮੈਂ ਦੇ ਲੋ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ पूरे पाँव के पंजों की मूवमेंट ऐसा कोई बैंके दोस्तों ना इसमें करके फिर की होएगा नहीं सर मैं सुने मैं गया नहीं यार उनका अनुभव अपना नाम उनका अंत पाना ਜਿਹੜਾ ਗਿਆ ਹੋਈ ਦੱਸੋ ਯਾਰ स्ट्राइक करते हुए ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਜਾ साउंड पैदा करते हुए ਜਿਹੜੇ ਮਸਾਜ ਉੱਤੇ ਭਾਜੀ ਅਸਲ ਸਭ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਮਸਾਜ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਭਾਂਡੇ ਭਾਂਡੇ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲੇ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਵਿਚਾਰਾ ਰੋਪਿਆ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਹ ਵਾਪਸ पंजे को मिलाए हुए वाइपर मूवमेंट बहुत बहुत सर औरत तो छोड़ो वो शायद तड़े में नहीं होते बंदे भी गए जो होंगे ना वो भी ऐसे ही चीज़ पंजे को मिलाए हुए सर्कुलर मूवमेंट स्लो मोशन में एक्सरसाइज को कंसंट्रेट करते हुए एक्सरसाइज साहब तवज्जो से सर हवसनाक बातें ना करें शेर साहब सर मैंने मना किया आपकी बात पहुंचाई है तो स्टार्ट में तो वही किया अरशद ने किया थी भाई का और ਗੱਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫਿਰ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਸੁਣੋ ਅੱਗੇ ਕੁਝ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪੇ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਕਿੰਨੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਬਾਬੇ ਲੱਗੇ और थाईलैंड पंजे ਦੀਆਂ मिलाए हुए दोनों पाँव फॉरवर्ड पुश अपनी पिल्लियों और थाइस पर स्ट्रेस नोट करते हुए पुल पिल्लियों और थाई पर स्ट्रेस नोट करते हुए पुश पुल पुश ਤੁਸੀਂ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਕਰੋ पुल ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਦੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰ ਨਾ ਲਾਇਆ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜ਼ੋਰ ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਓ ਨਾ ਤੇ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਆਪੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ क्लच एंड ब्रेक ਬਸ ਇੱਥੇ ਬਣਾਉਣਗੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਗੈਰ ਅੱਲਾ ਬਾਰੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੁਏ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਏ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕਹਣਾ ਉਹਦੇ ਆਈ ਹੋਈ ਯਾਰ ਉਹ ਤਾਂ ਮੜੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕਲਿੱਪ ਘਾਲਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਵੇਖਦੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਡਿਲੀਟ ਨਾ ਕਰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ असल गल ਬਾਰ-ਬਾਰ ਵੇਖੋ ਇਹ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਬੇਟਾ ਇਹ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਉਹਦਾ ਬੈਕਅਪ ਪਿੱਛੇ ਸੇਵ ਹੋ ਜਾਏ ਫੇਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਪਾਸਵਰਡ ਲਾ ਦਿਓ ਨਾ ਯਾਰ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਫੰਕਸ਼ਨ चेंज पाँव मिलाए हुए अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन चेंज चेंज जरा जाब नहीं करवाने हैं जाब देखते हैं नहीं जाल ही आज ही रह देनी अगर मैं 2-4 मिनट देना रिलैक्स करें रिलैक्स करते हुए पाँव रिलैक्स थैलियां आसमान की तरफ और सब मैट फड़ के आ जाओ इधर मैं चक्कर ला ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚੱਕਿਆ एड़ी और पंजे को मिलाए हुए
दोनों टांगों को, दोनों लेग्स 90 डिग्री पर, और यहाँ पे पाँव के पंजों की मूवमेंट, पाँव के पंजों की मूवमेंट। एड़ियों और पंजे को मिलाए हुए, दोनों टांगे स्ट्रेट किए हुए, डाउन। फिर से एड़ियों और पंजे को मिलाए हुए, दोनों लेग स्ट्रेट किए हुए 30 डिग्री पर, 60, 90, 60, 30, 60, 90, 60, 30, 60, 90, 60, 30, 60, 90, 60, 30, 60, 90, 60, 30, relax, relax. फिर से एड़ियाँ और पंजे मिलाए हुए 60 डिग्री पर, टांगें उठाए हुए, सर्कुलर मूवमेंट, 1, 2, 3, 4, 5, reverse, 1, 2, 3, 4, 5, relax, relax, दाएं करवट, साइड पोज, रिलैक्स करते हुए, बाएं हाथ की सपोर्ट के साथ 4 जान उठ के बैठते हुए ब्रीथिंग की एक्सरसाइज। दाएं अंगूठे को 3 उंगलियों से खूब प्रेस करते हुए दाएं हाथ की उंगलियों के प्रेशर पॉइंट्स को एक्टिवेट करते हुए राइट नोस्ट्रल बंद, लेफ्ट की तरफ से 10 लंबे गहरे सांस। अब बेटे रहने देते ओ काका, ऐसे बिछा दे, रहने दे, सब आ रहे हैं। छुट्टी नहीं, लेफ्ट अंगूठे को 3 उंगलियों से खूब प्रेस किए हुए बादाम ले लेफ्ट नोस्ट्रल को बंद करते हुए, लेफ्ट नोस्ट्रल को बंद करते हुए 10 लंबे गहरे सांस। रिंग फिंगर को प्रेस किए हुए, थैली के साथ लगाए हुए, दोनों हाथ घुटनों पे, कमर सीधी, चेस्ट थोड़ी सी बाहर, लूज एल्बो, दोनों नोस्ट्रल से छोटे छोटे सांस। रिंग फिंगर को प्रेस डाउन रखे हुए, तीनों उंगलियां और अंगूठे को मिलाए हुए, हार्ट पोजीशन बनाए हुए,
बाजू फैलाए हुए गर्दन का तकिया दोनों नौसर पे छुटछुटते सांस सामने होती है थोड़ी बात अल्हम्दुलिल्लाह झूले मैया से आके योगा दर्शन का इस्तेमाल करते हुए दिल से ये गाड़ी ट्रेन थोड़ा जैसा गर्म करके करके लेटनिया दाएं करवट और बाएं हाथ की सपोर्ट के साथ उठ के बैठे हुए आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आप लोग मेरा बहुत बहुत शुक्रिया ਕੀ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋ मूंगफली ਰਾਤ ਦਾ ਖਾਣਾ ਖਾ ਰਹੇ ਕੀ ਖਾ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅੱਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਭਾਬੀ ਵੀ ਬੋਲ ਰਹੇ अस्सलाम बारिश हो रही थी अपन खड़े योगा करके फारग होए बारिश हो रही थी सेल्फ से शेख साहब ਖਾਣਾ ਖਾਓ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਕੰਮ ਸੁਣਾਓ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਕੰਮ ਸੁਣਾਓ सही साहब ने बाबा ਇਹ ਦੇਖੋ